अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। तो वेलकम टू माई अनदर व्लॉग। यार माशाल्लाह सारे मेरे पिजन्स पेट हेल्दी एक्टिव फिट A1 है माशाल्लाह। चलें यार पहले ना इन ऊपर वालों को डाइट देते हैं। सॉरी, ऊपर वालों को कह रहा हूँ, बड़े केजेस वालों को ना इन्हें डाइट देते हैं। उनकी तरफ तो डाइट हमेशा वैसे ही एक्स्ट्रा पड़ी रहती है। और एक हल्की सी चेंजिंग भी मैंने की है, वो भी आपको समझ लग ही रही होगी, बल्कि लग गई होगी। असल में ना इनका साइज़ सेम है, सेम ब्रीड के हैं। ये वाले जो दो पिजन्स हैं ना हमारे, ये वाली फीमेल और ये वाला मेल, इसका ज़रा वो वाला साइज़ नहीं था, इसलिए ना ये वाला मेल मैंने चेंज किया है। बाकी ये रहा इनका चिक, ये मेल बेचारा अच्छा है, ये वाला वाइट वाला, तो इसलिए चिक को भी कोई नुकसान नहीं है। बाकी दाना पानी अभी अंदर काफ़ी है, आप देख सकते हैं। चलें यार, इन्हें भी दाना दे दिया है माशाल्लाह। बाकी आपको अंदर वाले इनके भी चिक की दिखाते हैं कंडीशन। दाना थोड़ा सा और मैं ले लूँ, जो कि इधर डाल देते हैं ऐसे, और अंदर जाके बाकी दूसरे चिक की कंडीशन देखते हैं भाई इसकी क्या कंडीशन है। ये रहा, यार इनकी ना ये मच्छरों ने देखी क्या बुरा हाल किया हुआ है। चेहरा इस बेचारे का भी ये देख सकते हैं सूजा हुआ है। अगर इसका सूजा हुआ है तो इसका देखते हैं, इसका क्या शिट यार। इस बेचारे की भी वही कंडीशन बुरी है। आंख आप देख सकते हैं सारी सूजी है, चूंज सूजी हुई है। चलें यार, इन दोनों को पकड़ के ना इनके ऊपर मेडिसिन वगैरह लगाते हैं। बाकी बड़े तो यार सारे हमारे बिल्कुल ठीक हैं। असल में मच्छरों का सीज़न है तो वो छोटों को अटैक करते हैं। चलें यार माशाल्लाह एंजॉय करें। मैं ना अभी मेडिसिन वगैरह लगा देता हूँ, अब जाके बाकी बर्ड्स को मेडिसिन देते हैं। यार सॉरी, मेडिसिन कह दिया है, बाकियों को जाके डाइट वगैरह देते हैं। ये सारे एंजॉय करें अच्छे से। यार माशाल्लाह ये रहे हमारे सारे पिजन्स। कॉकटेल तो अभी भी अंदर ही है बॉक्सेस में। बाकी इन्हें डाइट वगैरह मैंने दे दिया, फ्रेश वाटर वगैरह हर चीज़ रख दी है। चलें यार माशाल्लाह सारे अच्छे से एंजॉय करें। अब जाके अपने दूसरे पिजन्स को देखते हैं, जो नीचे एक पेयर है। ये यार माशाल्लाह सारे एंजॉय करें। माशाल्लाह यार ये रहा हमारा वो वाला पेयर, जिसकी हमने अब नीचे अलग पेयरिंग करके ब्रीडिंग के लिए रखा हुआ है। माशाल्लाह यार ये भी हेल्दी एक्टिव फिट है। अभी अंदर डाइट पानी शनी हर चीज़ एक्स्ट्रा है, और मुझे लगता है पेड़ भी इनका लग गया है, क्योंकि काफ़ी हद तक ऐसी लग रहा है कि पेड़ लग गया है। चलें यार माशाल्लाह ये भी इंजॉय करें। यार आप काम चेक करें जंगली मखलूक के। सुबह जब आपने देखा था तो ये देख सकते हैं मटका बिल्कुल ठीक था, मगर इनके काम देखे मटका इन्होंने नीचे गिरा के तोड़ दिया, और अब जाके इन दोनों ने कॉकटेल के ना बॉक्स पे कब्जा कर लिया है। चलिए यार अभी ना मैं अंदर से सफाई वगैरह सारी करता हूँ मटके के, बाकी यहाँ बाहर निकालता हूँ। ये माशाल्लाह सारे एंजॉय करें। मेरा दिल है बॉक्स भी अंदर से हटा दूँ, ये मटका तो वैसे इन्होंने तोड़ दिया है, दोनों ना अंदर से हटा दूँ ताकि बाहर इंजॉय करें, ये सारे बॉक्स की जान छोड़ दें। और यार बाकी माशाल्लाह ये रहे हमारे लैला मजनू, ये पे भी माशाल्लाह लग गया, क्रॉस होना शुरू हो गया। बाकी अंदर डाइट वगैरह फ्रेश वाटर हर चीज़ है, क्रॉस होना शुरू हो गया। ये वाला पेड़ भी अनकरीब इनकी ब्रीडिंग आ जाएगी। मज़ीद छत पे जाके अब देखते हैं। यार माशाल्लाह अभी इन्हें सबको निकालते हैं बाहर। आज मौसम भी बड़ा प्यारा माशाल्लाह ठंडा ठंडा बना हुआ है। आ जाओ भी बाहर आ जाओ। बाकी मौसम आप देख सकते हैं, बादल बने हुए हैं माशाल्लाह। ये देखें सारे आ गए हैं बाहर, ये वाले तो। बाकी वो रही फीमेल मेल, और ये रहा बच्चा। इसे एक दफ़ा मेडिकेशन मैंने की है इसकी आइज़ की ना, तो अब बेहतर है। मज़ीद अभी हामिद को बुला के अंदर जाके बच्चे को पकड़ते हैं और दोबारा मेडिकेशन करते हैं। बाकी ये रहा बच्चा हमारा एक, ये भी अब काफ़ी हद तक बेहतर है। इसकी भी नोज़ ना मज़ीद इसे मैं भी बाहर निकाल के इसकी मेडिकेशन करता हूँ। यार इस बच्चे की ना नोज़ का ये ऊपर वाला हिस्सा तो मैंने उतार दिया, तो अब इसके ऊपर मेडिकेशन कर देते हैं। ये ट्यूब वगैरह लगा देते हैं, तो इसे भी लगाता हूँ और फिर मैं दूसरे को आपको ना निकाल के दिखाता हूँ। जल्दी जल्दी मैं ना मेडिसिन सही तरीके से लगा लूँ।
यार उस बच्चे की मेडिकेशन करके उसे मैंने भेज दिया है। तो अब हामिद ये वाला बच्चा निकाल रहे हैं, उसे मैंने ना उसी के नेस्ट में रख दिया है। बाकी सारे बाहर माशाल्लाह इंजॉय कर रहे हैं। और ये आ गया ये वाला भी चिक, इसकी मैं आपको आँख और ये सारा सीन आप देख सकते हैं। यार मच्छरों ने कितना बुरा हाल किया हुआ इनका। पहले से तो काफ़ी बेहतर है। मैंने इधर एक दो दफ़ा मेडिसिन लगाई है। उसके अलावा ये आप देख सकते हैं यार बड़े बड़े ना छाले नमाज बने हुए हैं इसके सारी बॉडी पे। चलें यार मैं ना जल्दी जल्दी इसे मेडिसिन लगाता हूँ और फिर इसे भी छोड़ते हैं। तो यार माशाल्लाह इसे ना मेडिसिन वगैरह मैंने सारी लगा दी है, आई ड्रॉप्स, बाकी जो ज़ख्म जहाँ जहाँ थे वहाँ पे मेडिसिन लगा दी है। चलें अभी से भी ना अंदर छोड़ देते हैं। हमें इन्हें ना इसे इधर अंदर ही छोड़ दो। फीमेल बेचारी बेचैन है अपने बच्चे के लिए। ये गया माँ के पास। चलें यार माशाल्लाह ये भी इंजॉय करें और ये भी सारे इंजॉय करें। थोड़ी देर तक ना इन्हें मैं फिर अंदर बंद कर देता हूँ। तब तक यार माशाल्लाह सारे बच्चे हमारे हैं, बच्चे बड़े कबूतर छोटे कबूतर सारे माशाल्लाह अच्छे से इंजॉय करें। तो दोस्तों ये था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।